क्या हुआ राजा? कुछ नहीं हुआ पापा। चेहरे से तो लग रहा कि अभी अभी हिला के आया है तुरंत। तू चुप कर यार, कुछ भी बोलते रहते हो तुम। तुम्हारे चेहरे से लग रहा है सर्दी हो गई है। हाँ पापा, सर्दी हो गई है। इतना देर से पूछ रहा हूँ, बता काहे नहीं रही हो? मुंह में क्या लवड़ा है? अंकल जी, हमारे दादाजी कहते हैं कुत्ते से मीट खाने से सर्दी खत्म हो जाती है। राजा, मीट मंगवा दे कुत्ते का? मंगवा दीजिए पापा फिर। समीर, कितने रुपए किलो है मीट? अंकल जी, 900 रुपए किलो है। समीर, लो पैसा लो। लाइए अंकल जी। राजा, मार्केट चलोगे? हाँ चलेंगे, चलो। ए, कहाँ जा रहे हो? पापा, समीर के साथ मार्केट जा रहा हूँ। सर्दी से गांड फटी पड़ी है, मार्केट जा रहे हो? कहीं नहीं जाना है। समीर, तुम जाओ मार्केट। ओके अंकल जी, मैं जा रहा हूँ। गजब मादरचोद पापा है। गजब बेइज्जती बहन चोद।